सफेद गाय अपने नन्हे बछड़े के साथ रहती थी। बछड़ा बहुत शरारती था और हर समय खेलने में मग्न रहता था। एक दिन वह तितली के पीछे भागते भागते खेतों में दूर निकल गया। जब उसने इधर उधर देखा तो माँ कहीं नजर नहीं आई। वह डर कर रोने लगा। गाय ने जब अपने बच्चे की आवाज सुनी तो तुरंत दौड़कर वहां पहुंची। माँ को देखकर बछड़ा खुशी से उससे लिपट गया। उस दिन के बाद बछड़े ने सीख लिया कि माँ से दूर जाना ठीक नहीं।